ब्यूटीफुल गुड मॉर्निंग गाइस। तो आज मैं आपको बताऊंगी बेनिफिट्स ऑफ ईटिंग रो मैंगोज। सो नंबर 1 पे आपका आता है ये आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। सेकंड आपका आता है कि इसमें विटामिन सी होता है जो कि आपके नंबर ऑफ इन्फेक्शन से फाइट करता है। एंड नंबर 3 पे आपका आता है कि ये बूस्ट करता है आपके इम्यून सिस्टम को। तो हमें रो मैंगो भी खाना चाहिए और इसकी आप खटाई बना सकते हैं, चटनी बना सकते हैं। सो ओवरऑल इट विल इम्प्रूव योर बॉडी हेल्थ। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।